केंदर सरकार ने दिवंगत पंजाबी सिंगर सिद्धू मुसेवाला के दो दिन पहले रिलीज हुए S.Y.L. गाने को बैन कर दिया है गाने को मुसेवाला के ओफिशिल यूट्यूब चैनल से भी हटा दिया गया है गाने में पंजाब और हरियाना के बीच S.Y.L. नहर के पानी को लेकर और बंदी सिक्कों के मुद्धे पर लगातार विवाद हो रहा था इसे देखते हुए केंदर सरकार ने गाने पर प्रतिबंद लगाने का फैसला लिया अब भारत में यूट्यूब पर सिद्धू मुसेवाला का S.Y.L. गाना सर्च करने पर इस कंटेंट इस नोट एवेलेबल ओन दिस कंट्री डोमेन लिखा आ रहा है बता दें कि सिद्धू मुसेवाला के S.Y.L. गाने पर महज दो दिन में ही 2.7 करोड व्यूज आ गए थे गाना नमबर एक पर ट्रेंडिंग में था गाने पर 3.3 करोड कमेंट भी आ चुके थे सिद्धू की हत्या के 26 दिन बाद ट्रिब्यूट के तोर पर यह गाना रिलीज किया गया था रिलीज होने के बाद से ही S.Y.L. गाना यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहा था सिद्धू अपने इस आखरी गाने के जरिये पंजाब और हर्याना के बीच चल रहे S.Y.L. नहर के मुद्दे को हवा दे गए गाने में सिद्धू ने क्रिशी कानूनों को लेकर शुरू हुए किसान आंदोलन और लाल कले का भी जिक्र किया है 4 मिनट 9 सेकंड के इस गाने के बोल पंजाब के पानी और उससे जुड़े दूसरे मुद्दे के इर्द गीर्द गूमते हैं गाने के लिरिक्स देखें तो इसमें पंजाब हरियानाण के बीच बहु चल्चित सतलज यमना लिंक नहर को लेकर शुरू हुए विवात का जिक्र किया गया है सिद्धू मूसेवाला के इस गाने को अब यूट्यूब से हटा दिया गया है